जब आप सुबह के टाइम इंजन को स्टार्ट करें और इस तरह का साउंड आए तो आप समझ जाएं कि इसके अंदर तीन चीज़ों का मसला है। एक ये कि इसका इंजन ऑयल कम है, दूसरा इसका टाइमिंग चेन की ये आवाज़ हो सकती है, तीसरा ये आवाज़ ऑयल पंप के प्रेशर कम होने की वजह से भी आती है। अगर ऑयल पंप इसका कमज़ोर है तो आप इसके अंदर थिक ऑयल डाल के, मोटा ऑयल, तो आवाज़ बंद कर सकते हैं। अदरवाइज़ आपको ऑयल पंप चेंज करवाना चाहिए। इस इंजन का ऑयल पंप कमज़ोर है। सुबह के वक्त वो बहुत कम प्रेशर से ऑयल प्रोड्यूस करता है जिसमें इंजन आवाज़ करता है।